हेलो अस्सलाम वालेकुम। ये जोजे मशीन है, ठीक है। इधर से वायर लीक आ रहा है, ठीक है। ये 3 स्क्रू, 1 2 3 स्क्रू ओपन करो। ओपन करने के बाद ये ढक्कन बाहर निकालो। बाहर निकालने के बाद नीचे रख दो। अच्छे से क्लीन करो। यहाँ पे रुई होगा, रुई वहाँ पे कपड़ा होगा या रुई होगा, वो सब अच्छे से क्लीन करके पूरा अच्छे से ख़राब कपड़ा से पूरा क्लीन करना है थोड़ा टाइम तक। फास्ट में नहीं, थोड़ा टाइम तक क्लीन करने के बाद फिर ढक्कन कर दो। देखो वायर नहीं आएगा, ठीक है। ओके।